स्वागत yes, यस, आज हम पत्रकारों को सबको यहाँ बुलाया है आप सब अपना कीमती समय निकाल कर यहाँ आए हैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद आज हमारी मीटिंग का उद्देश्य ये है प्रेस रिलीज का उद्देश्य ये है कि गांधीधाम स्पोर्ट्स ऑथोरिटी का एक ग्राउंड है वहां पर हमारा गांधीधाम क्रिकेट एसोसिएशन कोचिंग स्टार्ट करने जा रहा है फर्स्ट अगस्त से और उसके लिए हमने रिक्वेस्ट की हमारे रणजी प्लेयर जानी सर को तो वो पहली तारीख से यहाँ गांधी के बच्चों को क्रिकेट का कोचिंग देंगे गांधी क्रिकेट आजकल बहुत अच्छा कर रहा है अभी रिसेंटली पिछले महीने पूरे सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन की एक टूर्नामेंट हुई अंडर नाइनटीन की उसमें हमारी टीम चैंपियन हुई है अंडर 19 की और सबसे अच्छी बात यह है कि की की अंडर 19 टीम में गांधी धाम के आठ लड़के सिलेक्ट हुए हैं तो हमारी ऐसी सारे मेंबर अपना, समय निकाल के, अपना पैसा लगा के काफी मेहनत कर रहे हैं गांधी धाम में बहुत अच्छे ग्राउंड भी है जैसे गांधी धाम में डीपीएस का ग्राउंड है रेलवे का ग्राउंड है स्पोर्ट्स अंकुल का है इफ्को का है कंडलापोर्ट का है काफी ग्राउंड है हमारे पास वर्ल्ड क्लास इंडोर क्रिकेट की फैसिलिटी है अच्छे कोचिज है और अभी पहली तारीख से जानी भाई भी कोचिंग के लिए आ रहे हैं तो मैं वही कह रहा था कि ये अभी गोल्डन पीरियड है स्वर्ण कार्ड है कच क्रिकेट के लिए और आपके माध्यम से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप स्कूल्स को पेरेंट्स को हमारी ओर से रिक्वेस्ट करें कि ज्यादा से ज्यादा बच्चे यहाँ पर क्रिकेट के कोचिंग के लिए भेजें क्योंकि अभी आठ दिन में पांच दिन मिस्टर जानी जो रंजी प्लेयर है राजकोट के वो यहाँ रहकर कोचिंग देंगे क्या बोला आपने फीस, फीस हमारी जो स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ गुजरात जब ग्राउंड एलोट करते हैं तो हमें वो एक फीस कहते हैं कि इतनी फीस आपको लेनी है उसके मुताबिक ही हम फीस लेंगे कोई और यहाँ तक भी हमने डिक्लेयर किया है कि जो बच्चा बहुत ही अच्छा टैलेंटेड होगा अच्छा क्रिकेट खेलता होगा उसे फीस भी नहीं ली जाएगी बल्कि उनको हम अपने एसोसिएशन की ओर से पूरा क्रिकेट का किट जैसे बैट और पैड बॉल सब हम अपनी ओर से देंगे यहाँ तक भी हमने डिक्लेयर किया है कि जो बच्चा बहुत ही अच्छा खेल रहा है उसको हम डीपीएस में फ्री एजुकेशन भी देंगे बस हमारा एसोसिएशन ये चाहता है और हम लोग उस आगे ऐसा बढ़ रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे गांधी धाम से नेशनल लेवल तक क्रिकेट खेले अभी मैं जिक्र भी कर रहा था कि हमारे दो लड़के रणजी में सेलेक्ट हुए हैं बहुत अच्छी बात है अब रणजी के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस करते ही आप सीधा आईपीएल खेलते हैं आप सीधा इंडिया खेलते हैं तो हमारी तो ऐसी मेहनत है कि आने वाले समय में हमारे बच्चे आईपीएल भी खेले और इंडिया भी खेले और इसके लिए हमने जानी जैसे कोचिस के साथ हाथ मिलाया है और देखते हैं और अच्छा बच्चे आगे निकलेंगे મારું નામ અરેન્દ્ર જાની છે નિકનેમ જાની હું રાજકોટમાં રહું છું અને પોલીસ ખાતામાં નોકરી કરતો અને રણજી ટ્રોફી સૌરાષ્ટ્રમાંથી રમેલ છું ત્યાં કેમ ચાલુ હતો રિટાયર થઈ ગયા પછી અમારે વાતચીત થઈ કે ગાંધીધામ માં આ રીતનું એક છોકરાઓ માટે કંઈક કરવાની ઈચ્છા છે એટલે અમારે મિટિંગ થઈને મેં હા પાડી કે ભાઈ આઠ વર્ષથી છોકરા માંડી અને જે આપણા સિનિયર રમે છે એ બધાને રમવા છું અત્યારનું જે હાલનું પણ ફોર્સ છે એના કરતાં સારું પરફોમન્સ થાય ને બીજા સારા છોકરા મળે અને નવા નવા ગાંધીધામના છોકરાઓને આજુબાજુ છોકરાઓને લાભ મળે એટલા માટે હું અહીં આવ્યો છું અને મારી મહેનત એવી જ રહેશે કે ભાઈ અહીંના જે બધા સાથ સહકાર છે બધા એ લોકોને હું સાથ આપું એ લોકોનો સાથ લઉં અને બધું જાણું પડશે મારો પર્પસ અહીંથી ગાંધીધામથી સારું ક્રિકેટ મળે એટલા માટે જ હું આવ્યો છું

નાઇન્ટીન માં મળે પછી ટ્વેન્ટી થ્રી માં રજૂ થાય એ કન્ટિન્યુ થાય એટલા માટે આપણે આઠ વર્ષથી તૈયાર કરવાની વિચારણા છે પ્રોસીજરમાં તો અહીંથી હમણાં શરદભાઈ ની બધા નંબર ની આપશે અને અમે એક જગ્યાએ કોન્ટેક કરશું કે એનું ફોર્મ ને એનું નામ ને બધું જણાવશે એ લોકો કઈ તારીખે કઈ રીતે જવું એની પ્રોસીજર અહીંના શરદભાઈ હમણાં કરશે સબ ગણપતમ માધ્યમ વર્કના 93 ડિગ્રીના નોટબોક્સ છે પર એને કૃત્રિમ અનુસાર સારા છોકરો કે આના કે છોકરાઓને મોસ્ટલી આ ટેલેન્ટ હોય છે તો ફીસ કેવી રીતે સ્ટ્રક્ચર છે બહુ મોંઘી છે કે ના ફીસ માટે આના જે સોશિયલ નકી કરશે ને આપણે જે કીધું શેખરભાઈ ઈ રીતે કોઈ પણ સારા છોકરો લાગશે ગરીબ હોય કે માલદાર હોય એનું બહુ મત નથી બસ સ્પોર્ટ્સમન તો જો એટલે સારા સ્પોર્ટ્સમેન હોય એને જ ચાન્સ મળશે

टूर्नामेंट था एसआरसी और कंडलापुर ट्रस्ट को कच्छ डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट रूरल एसोसिएशन से एक बार फिर हम अपील करना चाहते हैं कि जो नॉमिनेटेड एसआरसी ने जो नॉमिनेट किया है क्रिकेट के ग्राउंड एटलीस्ट उसमें से एक ग्राउंड कच्छ क्रिकेट रूरल क्रिकेट एसोसिएशन को अलॉट करे हमारी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है जिससे हम हमारे जो बच्चे यहाँ के काफ़ी उत्तेजित बच्चे हैं और काफ़ी उत्साही बच्चे हैं उनको हम प्रॉपर एकेडमी दे सकें क्योंकि आज भी दो बच्चे गांधीधाम से आज रणजी ट्रॉफी में सेलेक्ट हुए हैं तो एक बहुत खुश खुश खबरी है गांधीधाम के टी के लिए तो मैं यहाँ से एक अपील करना चाहूँगा एस को और खंडलापुर ट्रस्ट को कि जो नॉमिनेटेड स्पोर्ट्स के लिए ग्राउंड है एटलीस्ट उनमें से एक ग्राउंड केडीआरसी को आप अलॉट कीजिए थैंक यू सर मैं आपने जो अलॉटमेंट की बात की या जो रिक्वेस्ट की है आपने कुछ कभी लिखित में या कभी वर्बली जाके उन्होंने बात की है बिल्कुल एसआरसी से हमारी तीन चार बार मीटिंग हो चुकी है हम मैं शरद भाई चक्रवर्ती शेखर सर और हम सब मीटिंग करके आए और काफी रजुआत कर चुके हैं और इवन सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन ने भी उन्होंने लेटर भेजा हुआ है कि अगर आप ग्राउंड अलॉट करोगे लॉन्ग टर्म के लिए तो सौराष्ट्र एस क्रिकेट एसोसिएशन भी उसमें खर्च करने को तैयार है ग्राउंड को बनाने के लिए तैयार है तो साथ, साथ मीटिंग हुई है पॉजिटिव उन्होंने रेस्पॉन्स दिया है और ऐसा लगता है कि हमको जल्द ग्राउंड मिल जाएगा तो यही उम्मीद है कि जल्द से जल्द हमको अलॉट हो तो हम बच्चों को ग्राउंड दे सके और अकेडमी बना सके अच्छे से अच्छी थैंक यू